हेलो गाइस, इस वीडियो में देखते हैं इंजन में क्या ऐसी आवाज़ आ रही है। टीवीएस रेडियन BS6 न्यू मॉडल इंजन से आवाज़ आ रही है। सबसे पहले हम साइड पैनल खोलेंगे और उसके बाद सीट निकालेंगे। सीट निकल गई है और हम अब इसका टैंक बाहर निकाल लेंगे। टैंक निकालने से पहले पेट्रोल पाइप, पंचवाल का कपलर और फ्यूल पंप का कपलर और फ्यूल गेज का कपलर रिमूव करेंगे। और अब हम किक बाहर निकालेंगे और उसके बाद साइलेंसर को बाहर निकालेंगे। और अब
दो 8 नंबर के पेंच नट टोटल बॉडी के वो खोलेंगे। किक में 13 नंबर का नट होता है और इसे अब रिमूव नहीं करेंगे। और सिलेंसर निकालने से पहले ऑटो सेंसर का कपलर निकालते हैं। और अब ईएसआई फिल्टर रिमूव करेंगे। और इग्निशन कोयल रिमूव करेंगे, जिससे हेड असेंबली निकालने में आसानी होती है। और टाइमिंग चेन टेंशनर लूज करके टाइमिंग चेन के बोल्ट खोल देंगे। और उसके बाद टाइमिंग प्लेट को ग्लारी को हम बाहर निकाल लेंगे। और 8 नंबर के हेड के और सिलेंडर के दो 4 बोल्ट खोलेंगे।
गाइस थोड़ा सा वीडियो बड़ा हो गया है, वीडियो को अंत तक ज़रूर देखें। और अब हेड असेंबली के स्टेट बोल्ट 12 नंबर के होते हैं, जिन्हें हम निकालेंगे। ये हेड असेंबली रिमूव हो चुकी है और उसके बाद आपको दिखाते हैं कि किस रीजन की वजह से इस गाड़ी में आवाज़ आ रही है। टाइमिंग पैड निकाल दिए और अब पैकिंग निकाल दी। अब सिलेंडर ब्लॉक निकालने से पहले इंजन टेम्परेचर सेंसर का कपलर निकालेंगे। और अब सिलेंडर ब्लॉक ने बाहर निकाल लिया है। और इसमें देखिए अंदर निशान आ रहे हैं, सीज हो चुकी है गाड़ी। ये पिस्टन में स्क्रैच हैं जिसकी वजह से इंजन में आवाज़ आ रही है। एक साइड सही है और एक दूसरी साइड
स्क्रैच आ रखे हैं। जोड़ ले कान मास्टर से। और हम इसे अब बाहर निकालते हैं। लॉक होता है, लॉक निकालने के बाद पिन हमारा को कैमरा फैशन अलग है ना, दिखाता नहीं, निकाल गोल गोल लेते दिखाता हैं। तीनों बगल। तो इसमें रीजन क्या है, इसमें ऑयल एक साइड पिस्टन को ऑयल कम मिल रहा है, जिसके कारण ये एक साइड से सीज हो चुका है और इसमें इंजन में आवाज़ आ रही है। क्रैंक चेक कर रहे हैं, क्रैंक हमारी सही है। ये देखिएगा, ये ऑयल कम फेंक रहा है। इसमें ब्लॉकेज है या ऑयल पंप ख़राब हो सकता है। इसमें ऑयल पंप नया चेंज करेंगे और सिलेंडर ब्लॉक नया डालेंगे।